Hey everyone, in this video I'm gonna talk about 15 different ways to say happy birthday. So इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 15 ऐसे तरीके जिससे हम लोग किसी को भी बर्थडे विश कर सकते हैं। तो मेनली हम लोग अपने फ्रेंड्स को, कलीग्स को, पेरेंट्स को भी विश करते हैं, छोटे बच्चे को भी विश करते हैं। तो यहाँ से आप लोग डिफरेंट वेज में हैप्पी बर्थडे कह सकते हैं। जेन्युइनली हम लोग कह देते हैं हैप्पी बर्थडे, बट वी शुड ट्राई इन अ डिफरेंट वे। सो लेट्स स्टार्ट. So you can say it as all the best on your special day, on the best on your special day. Next, you can say it as congratulations on another year of skillful that vision. Means आपको मुबारक हो दूसरा साल जहाँ आप बहुत सारी स्किल सीख सकते हो और उसे एक्सप्लोर कर सकते हो. You can also say have a fabulous birthday. Have a fabulous birthday. और यू कैन से इट एज अ हैव अ ग्रेट बर्थडे. आपका बर्थडे ग्रेट हो और हैव अ ग्रेट डे. नेक्स्ट यू कैन से होप यू हैव एन एंजॉयबल डे और अ बर्थडे यू डिजर्व इट. आज का दिन आपका बहुत ही इंजॉयबल हो, बहुत ही खुश मिजाज से आप मनाओ इसे और आप इसे डिजर्व करते हो. Next, you can say it as I hope you have a fantastic day and fantastic year to come. आज का दिन आपका तो बहुत ही अच्छा हो ही और आने वाला आपका साल भी बहुत ही प्यारा हो. Then you can say I wish you happier birthday than anyone can has wished you. So मैं आशा करती हूँ कि आपका ये जो बर्थडे था वो बहुत ही अच्छा मैंने विश किया हो औरों के मुकाबले. Then you can say I wish you happier birthday than anyone else he has wished. Same you can say it again. Or you can say I wish you a wonderful day. आपका ये दिन बहुत ही अच्छा हो. Then you can say I wish you all the best on your special day. I wish you all the best on your special day. So in this way there are many ways you can say it, but don't use a common boring way. So watch this video completely. You can also say many happy returns of the day. ये भी हम लोग बहुत बार यूज करते हैं, many happy returns of the day. Then you can say may all your dreams come true in your life. आपके सारे भी जो भी आपके ख्वाब हैं, जो भी ड्रीम्स है वो पूरी हो जाए. May your birthday will fulfill with laughter. आपका बर्थडे कैसा होगा? बहुत ही हंसमुख हो, एकदम आप उसे हंसकर मनाएं. Then you can say wishing you a day that is special as you are. आज का दिन आपका ऐसा स्पेशल हो जैसे आप एक स्पेशल हो. And lastly you can say wishing you many more candles to blow. आपका दिन बहुत ही अच्छा हो और आप और भी बहुत सारे कैंडल बुझाओ. मीनिंग हम लोग क्या करते हैं, कैंडल्स को ब्लो करते हैं, मीन्स बुझाना, कैंडल्स को बुझाते हैं. सो इस तरीके से आप बहुत सारे अलग अलग तरीके से बर्थडे विश कर सकते हो. होपफुली यू विल लाइक दिस वीडियो. If this video is helpful for you, do not forget to subscribe my channel and like this video and share it with your friends. Thank you.